सागर शिव मंदिर के सामने क्रिश्चियन जेल में आज शुभम बेकर्स का शानदार शुभारंभ पूजा अर्चना के साथ किया गया। शुभम बेकर्स शहर के स्वाद के शौकीनों के बीच सबसे बड़ा लोकप्रिय नाम है, जहां हर प्रकार के केक, बिस्किट, जन्मदिन केक, शादी एनिवर्सरी केक और विभिन्न अवसरों के लिए केक तैयार किए जाते हैं। इस शुभम बेकर्स की एक शाखा कचेरी रोड में पूरे जवाब के साथ स्वाद के शौकीनों के हर इच्छा, हर मांग को पूरा करती रही है। आज इस शुभारंभ के अवसर पर भारी संख्या में अजमेर वासियों ने यहां आकर के इसको शुभकामनाएं दी, ताकि ये शुभम बेकर्स फले फूले और तरक्की करे। संस्थान के संचालक ने बताया कि यहाँ पार्सल की सुविधा भी उपलब्ध है। मात्र 1 घंटे की शीघ्र सुविधा यहाँ उपलब्ध है। जी हाँ, 1 घंटे पहले आप आदेश दीजिए और आपको घर बैठे पार्सल तैयार मिलेगा। तो इनकी सेवाओं का लाभ उठाने के लिए शुभम बेकर्स पर एक बार ज़रूर आएँ। शुभम बेकर्स का फ़ोन नंबर अपने फ़ोन में सेव कर लें, ताकि आपको एक स्वाद का बेहतर अनुभव हो सके। सभी शहरवासियों को नवरात्रि के पावन अवसर पर बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं एवं उनका आभार। आज हमारा दूसरी दुकान शुभम बेकर्स का उद्घाटन हुआ है, जो आना सागर लिंक रोड शिव मंदिर के सामने है। और जो पहली ब्रांच है वो कचेरी रोड शॉप नंबर 5051 इलाहाबाद बैंक के सामने है। हमारे यहाँ पे सभी प्रकार के केक, बिस्किट, क्रीम रोल, बर्गर, बन, बेकरी के सारे प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं। इसके इत्यादि हम लोग शाम को फास्ट फूड जैसे बर्गर, चाइनीज़, चाउमीन, नूडल्स ये सब उपस्थित रहेंगे। उसके बाद हमारा सारा प्रोडक्ट एगलेस है। हमारे प्रोडक्ट की खास बात, हमारे प्रोडक्ट को हम भगवान के भोग लगा के उपयोग में ले सकते हैं, एवं फ्रेश और गुणवत्ता के निधीन हमारे प्रोडक्ट हैं। ऑर्डर के हिसाब से पार्सल वगैरह की व्यवस्था है, होम डिलीवरी की सुविधा उपलब्ध है और स्पेशल केक्स वगैरह के 1 घंटे पूर्व ऑर्डर लिए जाते हैं। साथ में क्रिसमस, दिवाली इनके ऊपर भी स्पेशल क्रिसमस केक के ऑर्डर लिए जाते हैं। एवं 3 से 4 दिन के अंदर अंदर अरब की प्रसिद्ध मिठाई जिसका नाम बकलावा के नाम से जानी जाती है, जो कि ड्राई फ्रूट्स, व्हिप्ड क्रीम इत्यादि से बनती है, वो भी हमारे यहाँ पर उपलब्ध कराई जाएगी 3 से 4 दिन में। यहाँ प्रतिष्ठान कहाँ पे, किस जगह स्थित है ना? प्रतिष्ठान कहाँ पे है आपका? हमारा प्रतिष्ठान कचेरी रोड, आना सागर लिंक रोड, 2 जगह हमारा प्रतिष्ठान है। कचेरी रोड में हमारा प्रतिष्ठान शॉप नंबर 5051 इलाहाबाद बैंक के सामने, और दूसरा हमारा प्रतिष्ठान जिसकी हमने शहरवासियों के आशीर्वाद से हमने आज शुभारंभ किया है, वो हमारा आना सागर लिंक रोड शिव मंदिर के सामने है। नाम आपका? शुभम गुप्ता, शुभम बेकर्स के नाम से एवं चाइनीज़ किंग के नाम से हमारा प्रतिष्ठान जारी रहेगा।